दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके सामने टस्क्यू एक्स और टस्क्यू DX सिरप के बारे में बताऊंगा। इसके क्या क्या यूजेज हैं और किस प्रकार यूज़ किया जाता है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में सारी जानकारी दूंगा। इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि हर रोज़ मेडिसिन के बारे में लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों चलो वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों टस्क्यू एक्स सिरप और टस्क्यू DX दोनों का यूज़ खांसी के लिए किया जाता है। दोस्तों अगर इसके कंपोजिशन के बारे में जानते हैं तो टस्क्यू एक्स में आपको टर्बुटालिन सल्फेट, एमरोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गाउप्सिन कंटेंट टस्क्यू एक्स में देखने को मिलता है। ये दोस्तों वेट कफ के लिए यानी सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छी सिरप है। दोस्तों अगर आपको सूखी खांसी आती है तो इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, और सर्दी ज़ुकाम हो तो ये सिरप बहुत ही अच्छी सिरप है। दोस्तों अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये 74 रुपीज़ में आपको हर एक मेडिकल में मिल जाएगी। दोस्तों अभी बात करते हैं टस्क्यू DX के बारे में। दोस्तों ये ड्राई कफ के लिए सिरप है। दोस्तों इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो डेक्स्ट्रो मेथार्फेन और क्लोरोफेनार्मिन और फेनिलफेनार्मिन कंटेंट इसमें होता है। दोस्तों ये ड्राई कफ के लिए बहुत ही अच्छी सिरप है। अगर दोस्तों आपको ज़्यादा मात्रा में सीने में कफ है तो कफ को निकालने के लिए ये सिरप का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये सर्दी ज़ुकाम और ड्राई कफ के लिए बहुत ही अच्छी सिरप है। दोस्तों इसके प्राइस की बात करें तो ये 70 रुपीज़ में हर एक मेडिकल में आपको अवेलेबल मिल जाएगी। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी सिरप है। दोस्तों इसको किस प्रकार यूज़ किया जाता है इसके बारे में मैं बताता हूँ। दोस्तों इन दोनों सिरप का यूज़ अगर अडल्ट करते हैं तो 10 ml दिन में 2 टाइम या 3 टाइम ले सकते हैं। दोस्तों अगर बच्चों को देना है तो 5 ml दिन में 2 से 3 टाइम दे सकते हैं। दोस्तों अगर इस वीडियो के बारे में आपको और भी कोई जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज तक के लिए इतना ही। जय हिंद।